क्या आपने कभी सोचा है कंबाइन मशीन कैसे काम करता है? नहीं पता? आइए हम बताते हैं। कंबाइन हार्वेस्टर खेती की दुनिया का जादूगर। यह एक ही बार में फसल की कटाई, दाने अलग करना और सफाई कर देता है। सबसे पहले इसका हेडर फसल को काटता है, फिर थ्रेसर ड्रम फसल से अनाज के दाने अलग करता है और आखिर में सफाई प्रणाली भूसा और गंदगी को दूर कर दानों को इकट्ठा करती है। कम समय में, कम मेहनत में ढेर सारी फसल तैयार। कंबाइन हार्वेस्टर किसान का सबसे भरोसेमंद साथी है। इससे किसानों के जल्दी फसल कट जाती है और इससे कम समय में ज्यादा फसल कटती है।